श्रीराम के विनय भरे मधुर वचन सुनकर भी ऋषि परशुराम का क्रोध शांत नहीं हुआ। उन्हें लगा कि शिव का धनुष तोड़ने का अपराधी होकर भी वो उन्हें ही ज्ञान सिखा रहे हैं। उनकी ये धारणा भी पक्की हो गई कि राम की सहमति से ही उनका छोटा भाई कटु वचन बोल रहा है। श्री राम ने मन ही मन में सोचा कि दोष तो लक्ष्मण का है और मुनि का क्रोध अब उनकी ओर बढ़ रहा है। सच ही तो है कि कभी कभी सीधापन भी भ्रामक होता है, तभी तो लोग टेढ़े लोगों की वंदना करते हैं। किंतु प्रकट रूप में राम ने परशुराम के कुठार के आगे अपना सिर झुका दिया। बोले, स्वामी, जिस प्रकार भी आपका क्रोध शांत हो आप वही कीजिए। भला स्वामी और सेवक में युद्ध कैसा? सच तो यह है कि मुनिवर का वीरों का सा वेश देखकर लक्ष्मण ने कुछ कह डाला। वैसे वास्तव में दोष लक्ष्मण का भी नहीं, उसने उनका नाम तो सुना था किंतु पहचानने में भूल हो गई। यदि वो मुनि के वेश में आते तो लक्ष्मण ने उनकी चरण धूलि ले ली होती। परशुराम तब राम प्रति बोले उर अति क्रोध, शंभु सरासनु तोरि सठ करसि हमार प्रबोध। कटु सम्मत तोरे तू छल विनय कर सिकर जोरे, करु परितोष मोर संग्रामा, नाहित छाड़ कहा उपरामा, छलु तज करहि समरु शिव द्रोही, बंधु सहित नत मारहु तोही, भृगुपति बकहीं कुठार उठाए, मन मुस्काहि राम सिर नाए, गुनह लखन कर हम पर रोषु, कतहु सुधायुहु ते पड़ दोषु, टेढ़ जानी सब बंदई काहू, बक्र चंद्र मही ग्रसई नराहू, राम कहे उरी सतज यमुनीसा, कर कुठारु आगे यह सीसा, आपन अनुगामी। प्रभु ही सेवक ही समरु कस तजहु पे प्रबर रोसु, बेशु बिलो के कहसी कछु, बाल कहू नहीं दोसु, देखि कुठार बान धनु धारे, लरी कहिर सबीरु बिचारी, नाम जान पर तुम ही न चीना, बंस सुभाय उतरु ते ही दीना,
जो तुम ओते हु मुनि की नाई पदरज सिर से सुधरत को साई क्षमहु चूक अनजानत केरी चहिय विप्रपुर कृपा घनेरी हम ही तुम्हें सरी बरी कसीना था कहू न कहाँ चरण कह माथा राम मात्र लघु नाम हमारा परसु सहित बड़ नाम तुहारा देव एक गुण धनुष हमारे नव गुण परम पुनीत तुम्हारे सब प्रकार हम तुम संहारे क्षमहु विप्र अपराध हमारे बार बार मुनि विप्रबर कहा राम सन राम बोले भृगुपति सरुष हसी तहू बंधु सम निपट ही द्विज करी जान ही मोही मैं जस विप्र सुनावूं तो ही चाप श्रुवासर आहुति जानू को कुमोर अति घोर कृसानु समिधि सेन चतुरंग सुहाई महामहीप भये पशु आई मैं एही परसु काटी बलि दीने समर जग जप कोटि न कीने मोर प्रभाव विदित नहीं तोरे बोलसि निदर विप्र के ओरे भंजे उचापु दापु बड़ बाढ़ा अहमिति मनहु जीति जगु ठाढ़ा राम कहा मुनि कहु विचारी रिस अति बड़े लघु चूक हमारी छुवत ही टूट पिनाक पुराना मैं कही है तू करो अभिमाना जो हम निदरही विप्रबदी सत्य सुनहु भृगुनाथ तो अस को जग सुभटु जेही भय बस नावही माथ देव
तनुज भूपति भटनाना, सम बल अधिक हो बलवाना। जौरन हम ही पचारे को, लरहीं सुखेन कालु किन हो। क्षत्रिय तनुधर समर सकाना, कुल कलंक तेहि पावर आना। कहौं सुभाउ न कुल ही प्रसंसी, कालहु डरहि न रन रघुबंसी। विप्रपंस कै असि प्रभुताई, अभय होई जो तुम्हें डेराई। सुनि मृदु गूढ़ बचन रघुपति के, उघरे पटल पर सुधर मति के। राम रमापति कर धनु लेहू, खेचहु मिटे मोर संदेहू। देत चापु आपु ही चली गयऊ, परशुराम मन विस्मय भयऊ। जाना राम प्रभाव तब, पुलक प्रफुल्लित गात। जोरी पानी बोले बचन, हृदयन प्रेमु अमात। जय रघुबंस बनज बन भानु, गहन दनुज कुल दहन कृसानु। जय सुर विप्रधेनु हितकारी, जय मद मोह कोह भ्रमहारी। विनय शील करुणा गुण सागर, जयति बचन रचना अति नागर। सेवक सुखद सुभग सब अंगा, जय शरीर छवि कोटि अनंगा। करौ काह मुख एक प्रशंसा, जय महेश मन मानस हंसा। अनुचित बहुत कहेऊ अज्ञाता, क्षमहु क्षमा मंदिर दो भ्राता। कहि जय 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 रघुकुल के तू, रघुपति गए बनहि तप हे तू। अप भय कुटिल मही पुटराने, जह तह कायर गवही पराने। देवन दीन्ही प्रभु पर बरसहीं फूल, हर्षे पुर नर नारी सब, मिटी मोहमय सूल। अति गह गहे बाजने बाजे, सबही मनोहर मंगल साजे। जूथ जूथ मिलि सुमुखि सुनयनी,
करही गान कल कोकिल बयनी। ए हा सुख विदेह कर बरनी न जाय, जन्म दरिद्र मनहु निधि पाय, विगत त्रास भैसीय सुखारी, जनु विधु उदय चकोर कुमारी। जनक कीन्ह कौशिक ही प्रणामा, प्रभु प्रसाद धनु भंजयु रामा, मोहि कृत कृत्य कीन्ह दू भाई, अब जो उचित सो कहिय गोसाई। कह मुनि सुनु नरनाथ प्रबीना, रहा बिबाहु चाप आधीना, टूट तही धनु भय उबिबाहु, सुर नर नाग विदित सब काहू। तदपि जाय तुम्ह करहु अब, जथा बंस व्यवहारु, बुझि विप्र कुल वृत्त गुर, वेद विदित आचारु। दूत अवधपुर पठवहु जाई, आनहि नृप दशरथ ही बुलाई, मुदित राउ कही भले ही कृपाला, पठए दूत बोली तेहि काला। बहुरी महाजन सकल बुलाए, आई सबन्ही सादर सिर नाए, हाट बाट मंदिर सुर बासा, नगरु संवार हु चारी हूँ पासा। हर्षि चले निज निज गृह आए, पुनि परिचारक बोली पठाए, रचहु विचित्र बितान बनाई, सिर धरि बचन चले सचु पाई। पठे बोली गुनी तिन्ह नाना, जे बितान विधि कुशल सुजाना, विधि ही बंदी तिन्ह कीन्ह आरंभा, बिरचे कनक कदली के खंभा। हरित मनहिन के पत्र फल, पदुम राग के फूल, रचना देखी विचित्र अति, मनु विरंचि कर भूल।
चैत मनि मय सब कीन्हे, सरल सपरब परही नहीं चीन्हे। कनक कलित अहि बेली बनाई, लखि नहीं परहि सपरन सुहाई। तेहि के रचि पचि बंध बनाए, बिच बिच मुकुता दाम सुहाए। मानिक मरकत कुलिस पिरोजा, चीरी कोरी पछि रचे सरोजा। किए भ्रंग बहुरंग विहंगा, कुंजहि पवन प्रसंगा। सुर प्रतिमा खंभन गढ़ि काढ़ी, मंगल द्रव्य लिए सब ठाड़ी। चौके भांति अनेक पुराई, सिंधुर मणिमय सहज सुहाई। सौरभ पल्लव सुभग सुठी, किए नीलमणि कोरी। हेम बौर मरकत घवरी, लसत पाट मय डोरी। रचे रुचिर बर बंद निवारे, मनहु मनोभव फंद सवारे। मंगल कलश अनेक बनाए, ध्वज पताक पट चमर सुहाए। दीप मनोहर मनि मयनाना, जाई न बरनी विचित्र बिताना। जेहि मंडप दुलहिनी बैदेही, सोबर ने असीमति कवि केही। दूलहु राम रूप गुण सागर, सोबितानु तिहु लोक उजागर। जनक भवन कै शोभा जैसी, गृह गृह प्रतिपुर देखिय तैसी। जेहि तरहुति तेहि समय निहारी, तेहि लघु लगहि भुवन दसचारी। जो संपदा नीच गृह सोहा, सो बिलोकि सुर नायक मोहा। सिर्फ डीडी नेशनल पर देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल।